दोस्तों 10 मुहर्रम वाले दिन का ये एक ख़ास वजीफ़ा है जिसकी फ़जीलत ये है कि अगर इसको करने के बाद दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ भी मांग ली जाएं तो अल्लाह तबारक व तआला वो भी अता फरमाता है। इस वजीफ़े को करने का तरीका ये है कि 10 मुहर्रम वाले दिन किसी भी वक्त बावजू होकर अव्वल व आखिर तीन तीन मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और दरमियान में 33 बार ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन और 33 मरतबा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ें और इसके बाद अल्लाह ताला से दुआ करें। इंशाअल्लाह जिस मकसद के लिए भी दुआ करेंगे कबूल होगी।